मोस्टली ऑफ रोस्टिंग। तो सर अगर आपको संदीप सर को रोस्ट करना हो तो आप कैसे करेंगे? I just want कि आप एक बार बोल दो। मैं संदीप सर को क्या रोस्ट करूं? मैं खुद डिप्रेशन में ऑलरेडी हूं। मैं कहां से लेके आऊं? मैं कहां से रोस्ट लेके आऊं? आप मेरे को रोस्ट करो यार, मैं आपके शो पे आया हूं। तो कैसे हो आप? नहीं अभी ये थोड़ा अमिताभ बच्चन बाहर आ गए मेरे अंदर के। कैसे हो? ये नहीं कैसे एक मिठास भी और साथ में वो भी है, एटीट्यूड भी है। बिल्कुल। तो कैसे हैं आप?